अच्छे से बांधो। कवरिंग 1.5 इंच आना मांगता है इसका। ये देखो अभी पूरा जाली बांधा है इसको, 8 mm का स्टील यूज़ किया है इसमें। इसके साथ ये टाकी है, इधर पानी की टंकी, और ये पूरा ऐसा कंपाउंड के लिए लिया है जो मजबूती इसकी कायम रखेगा। और ये हमारे कारागिर है गजनी।